अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको वॉल्फ यानी भेड़िए के बारे में कुछ दिलचस्प मालूमात देने जा रहे हैं, क्योंकि भेड़िए में कुछ ऐसी सिफात पाई जाती हैं जो इन्हें दूसरे जानवरों से मुनफरिद बनाती हैं। भेड़िए के चीखने की आवाज़ तकरीबन 100 किलोमीटर दूर तक सुनी जा सकती है। भेड़िए की सबसे अच्छी बात यह है कि ये एक सोशल लाइफ गुजारते हैं, यानी ये अपनी आज़ादी में किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। अपनी तमाम लाइफ एक ही लाइफ पार्टनर के साथ गुजारते हैं और मिलकर अपने बच्चों की परवरिश करते हैं। ये एक दूसरे के साथ वफादार होते हैं, जबकि दूसरे जानवरों में ये बात नहीं देखी जाती। यही वजह है कि भेड़िया न सिर्फ अपनी औलाद को पहचानता है, बल्कि ये वो वाहिद जानवर है जो माँ, बहन और बीवी की तमीज़ रखता है, जो तमाम जानवरों में एक अनोखी और मुनफरिद बात है। यहाँ तक कि इनके लाइफ पार्टनर में से अगर किसी एक की डेथ हो जाए तो ये 3 महीने तक खड़े होकर शोक मनाते हैं।